तो ये मेरा चिक्स 28 दिन का हो गया आज। इसका वज़न है 1 kg 800। FCR की बात करें तो FCR आज के दिन में मेरा है 1.31। IB से मैंने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की है। मेरे पास लगभग 15,000 की फॉर्म है। इस वाले फॉर्म की बात करें तो इस वाले फॉर्म में अभी मेरे पास 3200 चिक्स है, 3240 चिक्स। आप देख रहे हैं इसका मोर्टलिटी भी चूँकि शुरू में कुछ हो गया था, वो ठंड के कारण सही से मैनेजमेंट नहीं हो पाया, लेकिन उसके बाद इसकी अच्छी मैनेजमेंट होने के बाद अभी जो मेरा मोर्टलिटी देखें तो 4% हुआ है, 4 पॉइंट समथिंग है। वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बुक जब शेयर करूँगा तो आप देख लेंगे। 28 दिन का चिक्स है ये। और इसका लीकर देखिए, इसकी लीकर की क्वालिटी होनी चाहिए। लीकर अगर आपका सही है तो आपके चिक्स में कुछ नहीं होगा। इसलिए हमेशा इसके ध्यान दें, 2 ही चीज़ों पे ध्यान देनी चाहिए ज़्यादा। उसके बिस्तरा अच्छा होना चाहिए और उसके बाद पानी का क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। पानी अगर आपका अच्छा है तो फिर आप फार्मिंग में फेल नहीं करेंगे। समय से इसको दें, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं होता है फार्मिंग में। बस टाइम से इसको दाना पानी कर दें, टाइम से इसका कुन्नी ये कर दें, और अगर स्प्रे की ज़रूरत हो तो स्प्रे कर दें। अदरवाइज़ इसमें बहुत बड़ी कोई इशू होती नहीं है। ये नहीं है कि बस लगे हुए हैं पूरे दिन तब काम होगा, नहीं तो नहीं होगा, ऐसा नहीं है। बस टाइम से आए, टाइम से काम करें और सारी चीज़ें जो है ऑटो मोड में होती रहेगी। उसको ग्रोथ करने के लिए कोई भी एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्स देने की ज़रूरत नहीं है। ठंडी में खुद बढ़ता है। और इसमें जो एक धारणा है लोगों में कि इंजेक्शन दे करके लोग मुर्गी को बढ़ा देता है, ऐसा कुछ नहीं। इंजेक्शन, एंटीबायोटिक का इंजेक्शन दिया जाता है जिससे कि मुर्गी सूखता ही है, बढ़ता नहीं है, लेकिन हाँ उसमें ताकत आ जाती है और बहुत सारी बीमारियों से लड़ने की क्षमता आ जाती है। तो इंजेक्शन सिर्फ इस वजह से दिया जाता है। लोग कहते हैं कि पोल्ट्री की मुर्गी में इंजेक्शन दे करके उसका वज़न बढ़ा देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब गलत है। मैं करीब 8 साल से फार्मिंग कर रहा हूँ, लेकिन आज तक मैंने ऐसा कोई इंजेक्शन के बारे में सुना नहीं। ये देखिए, ये मेरा लीकर देखिए, ये क्वालिटी होनी चाहिए। कुन्नी का मतलब होता है कि इस टाइप का होना चाहिए, इस टाइप का, कि बस देख रहे हैं आप 28 डेज का बच्चा है, लेकिन इसकी क्वालिटी देखिए। अगर ऐसा आपका कुन्नी रहा ना तो फिर कभी आपके फॉर्म में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आराम से कुन्नी की क्वालिटी ये होनी चाहिए। अगर ये बीट होता है तो आपके फॉर्म में दिक्कत है। समझिए कि मुर्गी को सर्दी लग रही है। तो उसके लिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। उसको नॉर्मली जो है दूध, हल्दी और मिठा दे दें, ये ठीक हो जाएगा। उससे भी ज़्यादा अगर आपको करना है तो थोड़ी सी हनी पिला दें। हनी मतलब शहद। बस हो गया आपका काम।